إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم بھائیو اور معزز خواتین, قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کا تعارف کراتے ہوئے یہ بات کہی ہے اور اس امت کو اس کی ذمہ داری یاد دلاتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس, کہ تم بہترین امت ہو, سب سے بہتر افضل امت ہو جسے لوگوں کی بھلائی کے لیے, لوگوں کے لیے جس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ پیدا کیا گیا ہے, تمہاری ذمہ داری یہ ہوتی ہے, تمہارا کام یہ ہوتا ہے کہ تم نیکیوں کا حکم دیتے ہو, برائیوں سے روکتے ہو, غلط چیزوں سے روکتے ہو اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی کہا اس امت کے بارے میں کہ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, کہ ہم نے تمہیں امت وسط بنایا ہے. یہ امت وسط کیا ہے؟ اس کے اندر بھی وہی فضیلت کا معنی پایا جاتا ہے, ایک ایسی امت جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی فضیلت دی ہے, بڑی اہمیت دی ہے, یہ امت وسط ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ الا ان فی الجسد مضغہ, کہ خبردار یاد رکھو اس بات کو کہ اس جسم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے خون کا ایک لوتھڑا رکھا ہے, مضغہ. اذا صلحت صلح الجسد کلو, جب یہ خون کا لوتھڑا یعنی دل یہ جب صحیح رہتا ہے تو پورا جسم صحیح رہتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ, اور جب یہ خون کا لوتھڑا یعنی دل یہ اگر خراب ہو جائے, فاسد ہو جائے, تو پورے جسم کا نظام فاسد ہو جاتا ہے, خراب ہو جاتا ہے اور پورے جسم کا نظام اس سے متاثر ہو جاتا ہے. آپ نے کہا یہ کیا ہے خون کا لوتھڑا؟ یہ دل ہے یہ. تو میرے بھائیو, آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ انہی آیات اور اس حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے بات رکھی جائے گی اس امت کی اہمیت جس سے ہمارا تعلق ہے اور ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. اور یہ بات خاص طریقے سے جو یوتھ جنریشن ہے ہماری, ہماری جو یہ نوجوان نسل ہے, یہ جو 40 سال تک کے لوگ ہیں, اس سے مراد صرف بچے نہیں ہیں بلکہ بچوں سے لے کر کے 40 سال کی عمر تک کے جتنے بھی جوان ہیں, سب کے لیے میرے بھائیوں یہ بات, ہمارے بھائیوں کے لیے بھی اور ہماری بہنوں کے لیے بھی, کہ ہمیں اپنے مقام کو پہچاننا ہے اور اس کے مطابق ہمیں اپنے آپ کو بنانا ہے. تو ہم میرے بھائیوں امت وسط ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا.
ہم بہترین امت ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پیدا کیا ہے، تو ہمیں دل کی، میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے ہمیں اہمیت دی ہے. پوری دنیا کا ہم دل ہیں. اس امت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بسایا ہے میرے بھائیو، تو ایسی جگہ پر جو پوری دنیا کا دل ہے. اگر آپ جغرافیائی لحاظ سے دیکھیں تو دیکھیں گے کہ جو ہمارے اہم شہر ہے، جو ہماری اہم جگہیں ہیں، جو ہمارا قبلہ ہے، یہ دنیا کا دل ہوتا ہے. اللہ کا گھر یہ دنیا کا سینٹر پوائنٹ کہلاتا ہے. جو یہ دنیا کے دل ہیں میرے بھائیو، یہ امت، یہ دنیا کا دل ہے. اگر یہ امت صحیح ہے تو سمجھیے کہ دنیا کا نظام صحیح ہے. کیونکہ ہماری حیثیت کس کی ہے میرے بھائیو؟ دل کی ہے. یہ پورے جسم کا نظام اللہ تبارک و تعالی نے دل کے اوپر رکھا ہے. یہ دل اگر خراب ہو تو پورا جسم خراب ہو جائے گا. دل حرکت کرنا بند کر دے تو جسم کے پھر کوئی بھی میرے بھائیوں پارٹ کام نہیں کرے گا، کوئی بھی عضو کام نہیں کرے گا. دل سے ہی سب کا کنیکشن ہے. دل صحیح ہے تو جسم صحیح ہے، دل خراب ہے تو جسم خراب ہے. آج پوری دنیا جو بے چینی کا شکار ہے، ہر جگہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بد امنی ہے، لوگ پریشانیوں کے شکار ہیں. کیونکہ آج جو عالم اسلام ہے، جو دنیا کا دل ہے، یہ امت، امت مسلمہ، ہم اپنی بات کر رہے ہیں. کیونکہ آج ہم نے اس پوزیشن کو پہچاننا، ہم نے جو ہے اس کو پہچانا نہیں ہے. ہم نے اپنی پوزیشن کو جانا نہیں ہے. ہم نے اپنے آپ کو اس کے لیے تیار نہیں کیا. اپنی اہمیت کو جانتے تو اس کے لیے تیار کرتے تھے، جانا نہیں اہمیت کو. دل کیا ہے میرے بھائی؟ یاد رکھو، ہمارے جسم کا جو نظام ہے، جسم کے نظام میں دل کی کیا اہمیت ہے؟ کہ دل کبھی بھی میرے بھائیوں سوتا نہیں ہے. دل یہ 24 گھنٹے کام کرتا ہے. دل سو گیا تو پھر تو جسم ہی سو جائے گا. دل نہیں سوتا ہے. جسم کے اندر آپ جو ہے معلوم کر لیجئے، ہم جب نیند پہ رہتے ہیں نا، تب بھی ہمارا دل نہیں سوتا ہے. دل نہیں سو سکتا ہمارا. ہمارا دل ہمیشہ کام کرتا ہے. ہمارا معدہ کام کرتا ہے. ہمارے یہاں جو خون کا سرکولیشن ہے، بلڈ سرکولیشن جو ہے جسم کا، یہ سب دل سے ہی جڑے ہوئے ہیں. سر ہماری سانسیں چلتی ہیں، سانسوں کے چلنے کا معاملہ بھی دل سے ہی جڑا ہوا ہے. کسی بھی ڈاکٹر سے آپ پوچھیں گے کہ جسم کو آکسیجن پہنچنا ہوتا ہے، اور یہ آکسیجن بلڈ سرکولیشن سے جو ہے یہ آکسیجن پہنچتا ہے، اور یہ پہنچانے کا کام دل کرتا ہے. دل کبھی سو نہیں سکتا. ایک انسان کی زندگی میں دل کی یہ اہمیت ہے، جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دل ہے. کہ یہ دل صحیح ہے تو پورا جسم صحیح ہے، یہ دل خراب ہے تو پورا جسم خراب ہے. آپ جسم کی کتنی بھی جو ہے دیکھ بھال کر لیجئے، لیکن اگر دل کے اندر بیماری آ گئی، دل خراب ہوا، تو پھر جسم بھی خراب ہوگا، پریشانی رہے گی کچھ نہ کچھ. جو ہم دل ہیں میرے بھائیو، ہمیں سمجھنا ہے. ہم کو اللہ تعالیٰ نے دل بنایا ہے. پوری دنیا میں ہماری اہمیت ویسے ہی ہے جیسے جسم میں دل کی ہے. دل سب کو فائدہ پہنچاتا ہے اور خود دن رات کام کرتا ہے. غور کیجئے، جسم کا نظام یہی ہے. دل کیا کرتا ہے جسم کے اندر میرے بھائیو؟ یہ خون جو سرکولیشن ہے، اس کے ذریعے سے یہ پورے جسم کو آکسیجن پہنچاتا ہے. اور یہ دل کا کام ہے، یہ کرتا رہے گا، کرتا رہے گا، کرتا رہے گا. کب رکے گا یہ؟ جب آنکھ بند ہو جائے گی. جس دن یہ رک گیا، اس دن زندگی کا وہ آخری لمحہ ختم. لیکن جب تک زندگی ہے، یہ نہیں رکتا ہے. یہ ہماری اہمیت ہے، اس کو ہمیں سمجھنا ہے.
मैं अपने बच्चों से भी ये बात कह रहा हूँ, नौजवानों साथियों से भी ये बात कह रहा हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी में इसको समझिए। आप अगर पढ़ते हैं कहीं स्कूल में, कॉलेज में, कोई भी आप कोर्स करते हैं, तो याद रखिए कि आपकी हैसियत दिल की है। आप दिल हैं ये। आपका काम क्या है? आपका काम है 24 घंटे चलते रहना। मतलब ये नहीं है कि सोना नहीं है, सोने की बात जो है अपनी जगह पर आएगी। आज जो हमारे जहनों में एक तस्वूर बैठ गया है मेरे भाइयों, छुट्टी मनाने का तस्वूर, ये बड़ा अजीब सा तस्वूर है कि छुट्टी मनाते। दिल कभी छुट्टी मनाता है? दिल छुट्टी मनाए तो फिर पूरी दुनिया की छुट्टी हो जाएगी मेरे भाइयों, जिस्म की छुट्टी हो जाएगी। दिल छुट्टी नहीं मनाता है, हमारे लिए छुट्टी नहीं। हॉलीडेज जी, एक निजाम के लिहाज से हॉलीडेज भी होती है, लेकिन हम मुसलमान हैं, हम उम्मते मुस्लिमा से ताल्लुक रखते हैं, हम उम्मते वसत हैं। हमारे सामने एक टारगेट है, हमारे सामने एक मकसद है, हमें उस मकसद को हासिल करना होता है। तो हम छुट्टियां हमारी आती हैं, लेकिन हम छुट्टी नहीं मनाते। ये हमारा होना चाहिए प्रोग्राम। छुट्टियां आएंगी निजाम के लिहाज से, लेकिन हम छुट्टी नहीं मनाएंगे। हमारा काम क्या है? काम करना है, काम करते रहना है, हमेशा काम करना है। हम दिल हैं, दिल का काम काम करते रहना है, दूसरों को फायदा पहुंचाना है, ये दिल का काम है। हम अपना काम करते रहेंगे। बच्चे हैं तो ये बात नोट कर ले कि अगर आप पढ़ते हैं तो याद रखिए कि स्कूल की छुट्टी हो सकती है, कॉलेज की छुट्टी होती है, लेकिन आपकी छुट्टी नहीं होती। हॉलीडे आपकी जिंदगी में नहीं, क्योंकि आप मुसलमान हैं, उम्मते मुस्लिमा से ताल्लुक रखते हैं। अल्लाह ताला ने नमाज फर्ज की है हमारे ऊपर, नमाज फर्ज की है, दिन में 5 वक्त की नमाज फर्ज की है। अल्लाह ताला ने नमाज के लिए कुछ हॉलीडे रखी है, ऐसा रखा है कि नहीं आपको 5 दिन तो नमाज पढ़नी है, 2 दिन आराम करना है? नहीं, ये निजाम तो हमारे रब का है, हमारे लिए बनाया गया निजाम है। हमारे लिए हमारे रब ने ये चीज रखी है कि ये नमाजें हम पर हर रोज फर्ज हैं मेरे भाइयों, इसके लिए कोई हॉलीडे नहीं है। यहां तक कि अगर कोई शख्स बीमार है तो इस नमाज में उसको अल्लाह तबारक व तआला ने छूट इतनी तो दे रखी है कि अपनी सहूलत के लिहाज से वो नमाज पढ़ ले, लेकिन हॉलीडे नहीं रखी है उसके लिए। ये नहीं निजाम रखा है कि नहीं ठीक है, इतने दिन जो है आप बीमार हैं तो आप ना पढ़िए, कोई बात नहीं है, आपको नमाज की माफी है। जब तक उसकी अक्ल ठिकाने है, उसकी अक्ल दुरुस्त है, चाहे वो बिस्तर पर ही क्यों ना हो मेरे भाइयों, उसको नमाज पढ़नी है। हरकत नहीं कर सकता है, बिस्तर पर है, लेटे लेटे ही नमाज पढ़नी है, लेकिन नमाज पढ़नी है, नमाज से उसको छुटकारा नहीं रखा गया। ये अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए रखा है मेरे भाइयों ने साहब। हम दिल है ना, दिल का काम क्या होता है वो हमें समझना है। तो मेरे भाइयों, जो भी जो है पढ़ते हैं, पहले हम उन बच्चों से बातें कर रहे हैं, उन नौजवानों से बातें कर रहे हैं जो पढ़ रहे हैं, चाहे वो बच्चे हो बच्चियां, उनसे ये बात कह रहे हैं कि ये बात आप ज़हन में बैठा लो। आपकी स्कूल की छुट्टी हो सकती है, लेकिन आपकी पढ़ाई की छुट्टी नहीं हो सकती, आपकी तालीम की छुट्टी नहीं हो सकती। आप जो पढ़ते हैं उसमें आपको अपना 100% देना है। जो कुछ भी करना है आप घर में बैठ करके भी उसे कर सकते हैं। किसी भी चीज को बेहतर अंदाज में हासिल करने के लिए क्या करना होता है? हमने आपसे कहा जब वो दिल है तो दिल के लिहाज से उसे काम करना है, तो बहुत परफेक्ट काम करना है। दिल भी अपना काम सही तरीके से अंजाम ना दे तो इंसान को परेशानी हो जाती है मेरे भाइयों, किसी न किसी बीमारी का वो शिकार हो जाता है अगर दिल सही तरीके से काम नहीं करता। तो
तो हमें बहुत परफेक्ट अंदाज में अपना काम करना है। पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ना चाहिए? अल्लाह तबारक व तआला ने कहा इसके बारे में कि इन समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अनहु मसूला। कहा कि यकीनन सुनना इन समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अनहु मसूला। कहा मुसलमानों से कि याद रखो कि ये सुनना, ये देखना और ये दिल, ये समझना, समझने की ये सलाहियत, ये अल्लाह तबारक व तआला ने जो तुम्हें दे रखी है, तो इन सब के बारे में तुमसे कयामत के दिन सवाल किया जाएगा कि तुमने कहां तक इसे इस्तेमाल किया। पढ़ रहे हो तो सिर्फ क्लास में बैठे रहते थे, या ये कि अपने सुनने को, अपने देखने को और अपने समझने की सलाहियत को इस्तेमाल भी करते थे, क्या करते थे? इसके बारे में अल्लाह ताला कल हमसे पूछेगा। मेरे भाई, हम जो भी काम कर रहे हैं उसके बारे में हमसे सवाल होगा। ये जो बच्चे स्कूलों कॉलेजों में पढ़ रहे हैं, जो बालिग हैं, बालिग होने से पहले तक तो आदमी मुकल्लफ नहीं होता है, लेकिन बालिग होने के बाद मुकल्लफ हो जाता है, उनसे सवाल होगा। सवाल क्या होगा कि जब आप पढ़ रहे थे, क्लासरूम में थे, तो आपने क्या किया उसको, क्या करना होता है उसमें? मेरे भाइयों, क्लासरूम के अंदर सुनना होता है, जो भी उनको पढ़ाया जाता है उसे सुनना होता है। अगर बोर्ड पर कोई चीज लिखी जाती है तो देखना होता है, जो उन्हें दिखाया जाता है देखना होता है, सुनना होता है, देखना होता है और समझना होता है। उसी को अल्लाह ताला ने कहा कि इन समा वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अनहु मसूला, कि ये सुनना, ये देखना और ये समझना, ये पूरी सलाहियतें जो अल्लाह ने तुमको दे रखी हैं, इनसे तुमसे कयामत के दिन सवाल किया जाएगा, इनके बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा। तो मैं अपने बच्चों से ये बात कह रहा हूं मेरे भाइयों, कि जब आप क्लासरूम में हो तो आपका ये सुनना 100% होना जरूरी है। 100% यानी जो कुछ भी आपसे कहा जा रहा है वो 100%। 100% कब होता है ये? जब आदमी पूरी तवज्जोह के साथ सुनता है, पूरे अपना ध्यान दे करके पूरी तवज्जोह के साथ सुनता है, तो कहते हैं ये 100% है। और ये जरूरी है, अगर ऐसा नहीं है तो कल कयामत के दिन अल्लाह ताला पूछेगा कि जो ये वक्त लगाया तुमने तो क्यों ऐसा लगाया कि आधा सुना आधा नहीं सुना। अगर खाना आधा पका हुआ हो आधा कच्चा हो तो वो जिस्म को फायदा नहीं पहुंचाता, वो नुकसान पहुंचाता। तो ये सुनना भी मेरे भाइयों, ये आधा जो है सुना आधा नहीं सुना, तो ये नुकसान पहुंचाएगा, ये फायदा नहीं पहुंचाएगा। ये अगर वाकई माने में कुछ हासिल करना है, कुछ बनना है, कुछ सीखना है, तो 100% देना होगा। और इसके बारे में अल्लाह ताला सवाल करेगा। इसीलिए कुरान में आता है, हदीसों में भी ये बात आती है। कुरान में अल्लाह ताला ने कहा कि वइदा कुरियल कुरआनु फस्तमिउ लहू व अनसितु, कि जब कुरान पढ़ा जाए तो तुम उसे गौर से सुनो। उर्दू में क्या कहते हैं हम? गौर से सुनो। इस्तेमा का लफ्ज ये अरबी में आया हुआ है। इंग्लिश में अगर आपको इसे समझना है आज की जबान में, तो यूं समझ लीजिए कि इंग्लिश में दो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं सुनने के लिए। एक जो है हियर का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, और एक लिसनिंग जो है, लिसन जो है, ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, दो लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। लेकिन दोनों में फर्क है इस्तेमाल करने के लिहाज से इंग्लिश में, वही हाल अरबी में भी है। मैं उस चीज को बयान करना चाह रहा हूं कि जो है अगर आदमी कहीं जा रहा है तो गाड़ियों के हॉर्न की आवाज आ रही है, न जाने कितनी आवाजें रोड पे चलते हुए आती हैं, ये सब की सब सुनना है मेरे भाइयों, इसको लिसन नहीं कहते अरबी जबान। ये सुनना तो है, इसको हियरिंग कहा जाएगा, लेकिन लिसन नहीं कहा जाता। लिसन कब होता है? जब आदमी अपनी तवज्जो लगा करके उस चीज को सुनता है। कान में हर पड़ी हुई आवाज के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाता। जब आदमी कस्द के साथ सुनता है, इरादे के साथ सुनता है उस चीज को, तो कहा जाता है ये लफ्ज, इस्तेमाल किया जाता है ये लफ्ज।
اور یہی عربی زبان کا بھی حال ہے کہ عربی زبان میں استماع کہتے ہیں، جب استماع کا لفظ عربی میں کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اس کو بالقصد سن رہا ہے، ارادے کے ساتھ سن رہا ہے، اس کی پوری توجہ اس کی طرف ہے۔ ایک ہوتا ہے کان میں آواز بڑھ جانا اور ایک ہے اس کو سننا باقاعدہ جو ہے۔ تو قرآن کے بارے میں کیا کہا اللہ تعالیٰ نے، جب قرآن پڑھا جائے تو تم اسے غور سے سنو۔ ہم اردو میں معنی کر لیتے ہیں غور سے سنو، یہی حال خطبے کا بھی ہے۔ جب خطیب خطبہ دیتا ہے تو کیا کہا گیا اس کے بارے میں کہ پھر کسی اور طرف توجہ نہیں ہونی چاہیے، پوری توجہ خطیب کے خطبے کی طرف ہونی چاہیے۔ اسی لیے ہر چیز کو اس وقت حرام قرار دیا گیا، یہاں تک کہ کوئی آدمی کسی کو چپ بھی نہیں کرا سکتا، نصیحت کی کوئی بات بھی نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کی پوری توجہ جانی ہے خطیب کی طرف، خطیب کیا کہہ رہا ہے۔ یہ اسلام ہمیں سکھا رہا ہے میرے بھائی، یہ اگر ہمارے بچے سمجھیں، پڑھنے اور پڑھانے والے سمجھیں اس حقیقت کو کہ کلاس روم میں بھی آپ ہو تو آپ سمجھو کہ آپ مسجد میں خطبہ سن رہے ہو۔ اگر تعلیم حاصل کرنے کے بارے میں ہمارے بچے اس نقطے کو، اس پوائنٹ کو سمجھ لیں کہ ہم کو ایسے پڑھنا ہے، ہمارا اسلام ہمیں ایسے پڑھنے کے لیے سکھا رہا ہے کہ ہمیں اپنا 100% دے کر کے پورے غور سے کلاس میں کیا کہا گیا پوری بات ہمیں سننی ہے۔ یہ اگر ایسا ہم نے نہیں کیا تو کل قیامت کے دن ہم سے سوال ہوگا۔ اس کے بعد دوسری چیز کیا ہوتی ہے، دیکھنے کی۔ یہ دیکھنا اور سننا یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ کبھی آدمی دیکھتا تو ہے لیکن اس کا دماغ کہیں اور رہتا ہے، تو اس کے کان میں آواز جا رہی لیکن وہ سن نہیں رہا ہے۔ دماغ کہیں بھی چلا گیا میرے بھائیو تو سمجھ لیجئے کہ وہ سن نہیں رہا ہے۔ کبھی سن بھی رہا ہے، دیکھ بھی رہا ہے، لیکن دل نہیں ہے ساتھ میں، اس کی عقل اس کی سمجھ اس کے ساتھ نہیں ہے، تو یہ بھی اس کا 100% اس میں استعمال نہیں ہوتا۔ اس کی مثال آپ نماز سے سمجھ لیجیے۔ اسلام ہم کو کیسے سکھا رہا ہے میرے بھائی، نماز سے آپ مثال لے لیجیے۔ نماز کے بارے میں کیا ہے کہ جب آدمی نماز کے لیے کھڑا ہو تو اس کی پوری توجہ ہونی چاہیے نماز کی طرف، اس بات کی طرف کہ وہ اپنے رب کے لیے نماز کے لیے کھڑا ہے، پوری توجہ اس کی اسی طرف ہونی چاہیے اور کہیں اس کی توجہ نہیں جانی چاہیے۔ اور اس چیز کو شیطان اچھی طرح سمجھتا ہے۔ ہم انسان تو میرے بھائیوں بھول گئے اس کو، ہم مسلمان تو اس کو بھول گئے۔ شیطان پوری کوشش کرتا ہے کہ یہ لوگ ایسا کریں گے اس لیے ان کو ان کی توجہ ہٹاؤ یہاں سے، ان کی توجہ یہاں سے ہٹاؤ۔ شیطان اس کی کوشش کرتا ہے۔ پہلی کوشش کیا ہوتی ہے اس کی کہ آدمی سرے سے نماز ہی کے لیے نہ آئے۔ ہمارے ایک بھائی نے جو ہے بہت درخواست کی تھی کہ شیطان جو بہکاتا ہے اس کے بارے میں کچھ باتیں ذکر کیجئے گا، تو میرے بھائیو آج کے اس خطبے میں یہ بات شیطان کیا کرتا ہے اس سلسلے میں وہ بات آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ پہلی کوشش تو ہوتی ہے کہ نماز سے ہی دور رکھے، لیکن جب نماز کے لیے آ جاتا ہے، کھڑا ہو جاتا ہے نماز کے لیے، تو شیطان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ نماز سے اس کا دھیان، نماز سے اس کی توجہ پھیر دے۔ ہر وہ چیز اسے یاد آتی ہے نماز میں جو پہلے سے وہ کبھی یاد رکھنا نہیں چاہتا، پوری توجہ اس کی دوسری طرف چلی جاتی ہے۔ سب شیطان جو ہے آ کر کے یہ پوری کوشش کرتا ہے میرے بھائیوں۔ کاش ہم بھی اس بات کو سمجھیں کہ شیطان تو اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ پورا 100% دے کر کے ادا کرتا ہے، ہمیں تو اپنی ڈیوٹی ہمیں بھی تو سمجھنی ہے، ہمیں بھی تو اپنے فرائض سمجھنے ہیں، تو ہمیں کیا کرنا ہے، اپنی پوری توجہ نماز کی طرف لگانی ہے۔ تو یہ تو معاملہ نماز کا ہوا۔ یہی حال میرے بھائیو تعلیم حاصل کرنے کے وقت میں، جب آدمی پڑھتا ہے تو اس کی پوری توجہ ہونی چاہیے اس کی کلاس کی طرف، کیا پڑھایا جا رہا ہے کلاس میں اس کی طرف پوری توجہ ہونی چاہیے۔
100% अपना देना चाहिए। जब तक ऐसा नहीं करेंगे तब तक इल्म के मैदान में कोई तरक्की नहीं होगी, और जब तक इल्म के मैदान में कोई तरक्की ना हो तो हमें जो उम्मते वसत का टाइटल दिया गया है, हमें बेहतरीन उम्मत बनाया गया है मेरे भाइयों, तो कभी भी हम इसके हकदार नहीं होंगे। ये चीजें तो इल्म के साथ जुड़ी हुई हैं। तो ये मेरे भाइयों से जो बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं, जो कॉलेजों में हैं, उनके ताल्लुक से हमने बात जिक्र की। हमारे वो जो है नौजवान साथी जो तिजारत से जुड़े हुए हैं, जो और दूसरे काम करते हैं, जिनकी अपनी फैक्ट्रियां, जिनकी अपनी जो है कंपनियां, या ये कि और भी जो भी काम इस दुनिया के अंदर वो अंजाम दे रहे हैं, उनके ताल्लुक से भी ये बात जिक्र कर दो। याद रखिए कि हमारी हैसियत दिल की है, हम दिल हैं, दुनिया का हम दिल हैं। इसलिए हमें अपनी इस अहमियत को समझते हुए ये जरूरी है हमारे लिए कि हम जो काम भी करते हैं उस काम को करते हुए अपना 100% उसको दें। हमारे यहां छुट्टी का कोई तसव्वुर नहीं होना चाहिए। छुट्टियां होती हैं, लोग मनाते होंगे, लेकिन हमारे यहां छुट्टी का कोई तसव्वुर नहीं। यहां तक कि जुमे का दिन भी हमारा छुट्टी का दिन नहीं है। लोगों के जहनों में शायद ये बात बैठी हुई है कि जुमे का दिन हमारा छुट्टी का दिन है। नहीं, हमारा छुट्टी का दिन नहीं है जुमे का दिन। जुमे के दिन के बारे में भी अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि जुमे की नमाज के बारे में कि जब नमाज अदा कर ली जाए, फंतशिरु फिल अर्दि वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, तो नमाज के बाद जमीन में फैल जाओ और अल्लाह का रिज्क तलाश करो, अल्लाह का फजल तलाश करो। ये रिज्क तलाश करना, ये अल्लाह का फजल, उसको रिज्क को अल्लाह का फजल कहा गया है। नमाज पढ़े, उसके बाद अपने काम के लिए चले जाओ, अपने काम में लग जाओ। तिजारत है, अपनी दुकानें खोलो, उसको अपना 100% दो। ये एक मोमिन का तरीका होना चाहिए। इसीलिए कहा जाता है कि जिस इलाके में भी आपकी दुकान हो, अगर आप जो है तिजारत से मुंसलिक हैं, तो मैं आपसे ये कहूंगा कि जिस इलाके में भी आपकी दुकान हो, सबसे पहले आपकी दुकान खुलनी चाहिए और सबसे आखिर में बंद होने वाली दुकान आपकी दुकान होनी चाहिए। ये इस्लाम हमें सिखाता है। पर हमारे यहां छुट्टी नहीं है कोई, उसकी कोई जरूरत नहीं। अगर कहीं मार्केट का निजाम है वैसा कि कोई एक दिन जो है पूरी मार्केट बंद रहती है, वो अलग बात है, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं आपके सामने। मैं दुनिया के किसी निजाम के ताल्लुक से बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं इस्लामी जो है तर्ज फिक्र क्या, इस्लामी सोच क्या है, इस्लाम हमें क्या सिखाता है। हमें इस्लाम ये नहीं सिखाता है कि हमें अपनी तिजारत बंद कर देनी है, हमें उसमें भी सुस्ती करनी है। बड़े सुस्त जो है सबसे आखिर में दुकान खोले और बंद करना हो तो सबसे पहले बंद करके चले, नहीं। हमें अपने बारे में ये सोचना है कि हमारी दुकान हमेशा खुली रहेगी, यानी जो उसके खुलने का टाइम है। मेरी मुराद ये नहीं है कि जो है रात भर दुकान खुली रहेगी, मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूं। जो उसका टाइम है, टाइम होने के लिहाज से उस इलाके में जो खुलने वाली दुकानें हैं, सबसे पहले दुकान खुले और सबसे आखिर में वो दुकान बंद होनी चाहिए, और उस दुकान को अपना 100% दें, कोशिश करें। शिकायतों से कुछ नहीं होता है मेरे भाइयों, ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, ये परेशानी है, वो परेशानी है। शिकायतें करने से किसी मसले का कोई हल नहीं है, बल्कि हमें जो कुछ करना है, पहले हमें अपनी तरफ से अपनी जो मेहनत करनी है वो मेहनत करना। बच्चे हैं, पढ़ रहे हैं, पहले वो मेहनत करें, और मेहनत करके अपने आप को साबित करें कि वो क्लास के सबसे अच्छे बच्चे हैं, सबसे अच्छे स्टूडेंट हैं। तिजारत में जो लोग लगे हैं वो साबित करें कि वो सबसे ज्यादा मेहनती हैं इस तिजारत के मामले में।
और सबसे ज्यादा मेहनत करना हम जानते हैं, क्योंकि हम दिल है और दिल का काम यह है कि दिल हमेशा काम करता है, दिल कभी भी आराम नहीं करता। मेरी मुराद इससे यह भी नहीं है, कहीं कोई गलत समझे, कि रात को सोना भी नहीं है। रात को सोना भी हमारी जिंदगी का हिस्सा है, वो सोना है, सोने के टाइम पर सोना भी है, लेकिन काम करने के टाइम पर काम करना है, दूसरों के लिए, दूसरों को फायदा पहुंचाने के लिए, दुनिया की अमन सलामती के लिए। ये जरूरी है कि पहले हम अपने किरदार को पहचाने और अपनी जिम्मेदारी को पहचाने, अपनी ड्यूटी को पहचाने। अगर हम इसको पहचान गए तो दुनिया में अमन अमान कायम हो सकता है। जो तारीख हमें बताती है, सिखाती है कि किस तरह के हालात से लोग दुनिया में गुजर रहे थे, लेकिन जब ये इस्लाम आया और इस्लाम चारों तरफ फैल गया, कितनी लोगों ने उसके लिए मेहनत की, तो किस तरीके से दुनिया के अंदर अमन अमान कायम हुआ मेरे भाई। इसी तरह से हम में जो लोग भी किसी भी पेशे से जुड़े हुए हैं, किसी भी पेशे से जुड़े हुए, मेरा कहने का मतलब सिर्फ ताजिर का ही नहीं था, कोई कंपनी है उनकी, कोई फैक्ट्री है, जो भी चीज है, यहां तक कि जो नौकरी पेशा लोग हैं, जो नौकरी करते हैं और मुख्तलिफ जगहों पर काम करते हैं, उनके लिए भी ये बात है। आपकी छुट्टी हो सकती है उस जो है कंपनी से, आपकी छुट्टी हो सकती है उस फैक्ट्री से, आप जहां काम करते हैं वहां से आपको कोई छुट्टी मिल सकती है, ठीक है अपनी जगह पर, लेकिन आप एक मुसलमान हैं। आप ये बैठा लीजिए कि हमारे लिए कोई छुट्टी नहीं है। हम जहां काम करते हैं ठीक है, वहां से आज हमारी छुट्टी है, लेकिन आज का हमारा शेड्यूल हमारा ये रहना चाहिए, आज के दिन हमारे ये काम है, ये काम हमें करना है। बहुत सारे काम हैं, कामों की कमी नहीं है दुनिया में, काम करने वालों की कमी है, बस मेहनत करने वालों की कमी है, ऐसे लोगों की कमी है जिनको महारत होती है किसी भी काम में। और इस महारत को पैदा करने के लिए जरूरी है कि पहले अपने अंदर मेहनत करने की आदत डालें। ये छुट्टी का जो मिजाज बना हुआ है इसको जहन से निकाल दें। आज मैं यही कहना चाह रहा हूं आज के इस खुतबे में, हम दिल हैं, दिल को कभी छुट्टी नहीं है। हमारे लिए ये दुनिया आराम की जगह नहीं है, ये हमारी आराम की पहली मंजिल हमारी कब्र होगी, और उसके बाद हमेशा की हमारी आराम की जो जगह है वो जन्नत होगी। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको जन्नत में इकट्ठा करे। ये दुनिया नहीं, हमारे आराम के लिए नहीं पैदा की गई, यहां तो हमें मेहनत करना है, बराबर करते रहना, मेहनत बराबर करते रहना। और मैंने उसकी मिसालें पेश की आपके सामने कि इस्लाम ने किस तरह से हमें ये चीजें जो है सिखाई हैं अपनी इबादत के जरिए से, और जिस्म के इस निजाम के जरिए से अल्लाह तबारक व ताला ने हमें ये चीजें सिखाई, हमें ये बताया है कि हमें करना क्या है, कैसे रहना है। थोड़ी देर के लिए आदमी काम से आराम करता है, उसका कोई इनकार नहीं है, मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं। उसके लिए हमारा इस्लाम ये कहता है कि जब आदमी नमाज के लिए आता है मस्जिद में, तो जितनी देर नमाज का इंतजार करता है वो नमाज में ही शुमार किया जाता है। यानी ये भी उसका हिस्सा नमाज में ही शुमार किया जाएगा। आदमी जब सोता है इस नियत के साथ तो उसका सोना भी इबादत और उसको भी उसमें शुमार किया जाता है। यही हाल मैंने आपसे कहा हमारे कामों का भी है मेरे भाइयों। हम जो काम करते हैं, जो भी है, हम पढ़ाई करते हैं तो हमारी पढ़ाई, तिजारत करते हैं तो हमारी तिजारत, नौकरी पेशा है जहां काम करते हैं तो हमारा वहां का काम, हम जितनी देर तक उस काम का इंतजार करते या उसके लिए जो भी काम करते हैं, जो होमवर्क है, जो भी चीज है, उसके लिए जो कुछ भी करते हैं, ये सब उसी में शुमार होता है मेरे भाई।
और उसके लिए हमें लगे रहना होता है, हमेशा जो है उसे करते रहना होता है। जितना ज़्यादा लगे रहेंगे किसी काम में, उतनी ही दुनिया के अंदर कामयाबी होती है। जिन लोगों ने भी दुनिया में मेहनत की है, उनका कामयाबी ने उनके कदम चूमे हैं, और जिन्होंने भी यहाँ सुस्ती की है और जिन्होंने भी अपने वक्त की कीमत को नहीं पहचाना है, और जो लोग अपनी अहमियत को नहीं पहचाने हैं, वक्त ऐसे ही उनका गुजर गया है, और वही लोग बाद में पछताते भी हैं और शिकायतें करते रहते हैं कि हमारे साथ ये परेशानी है, ये परेशानी है, ये परेशानी है। अल्लाह ताला खुद किसी की परेशानी को दूर नहीं करता जब तक कि कोई इंसान खुद अपनी परेशानी को खत्म करने के लिए कोशिश न करे। इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह ताला किसी कौम के हालात को खुद बदलता नहीं है जब तक कि उसके अंदर से खुद चाहत न पैदा हो उसको बदलने की, उसके अंदर से खुद कोशिश न की जाए। तो जब तक हम कोशिश नहीं करेंगे, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से भी तौफीक नहीं मिलेगी। हमारे लिए ज़रूरी होता है कि पहले हम मेहनत करें, हम कोशिश करें। याद रखिए, आखिर में फिर बात आपसे ये कहता हूँ कि हमारी हैसियत दिल की है। हमेशा कभी भी अपने बारे में सोचिए तो सोच लीजिए कि आप क्या हैं, दिल हैं। इस पूरी दुनिया का आप दिल हैं, और दिल हमेशा धड़कता है, इसको हमेशा धड़कना है, और धड़कता भी है किसके लिए, दूसरों के लिए, अपने लिए नहीं करता, दूसरों के लिए जागता है ये दूसरों के लिए, बगैर थके काम करता है दूसरों के लिए। यही हमारा भी हाल होना चाहिए दुनिया में, हम दूसरों के लिए सारी जो कुछ भी जो है मेहनत करते हैं दूसरों के लिए, और जो दूसरों के लिए करता है उसमें खुद उसका अपना भी फायदा होता है। ये दिल तो दूसरों के लिए काम करता है, लेकिन यही खून फिर उसके यहाँ वापस आता है दिल में, तो दिल भी जिंदा रहता है, कि उसको खुद भी उससे फ़ायदा होता है। यही हमारी हैसियत है, इस चीज़ को हमें समझना है। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह तबारक व ताला हमें अपनी अहमियत और अपनी फजीलत को समझने की तौफीक इनायत फरमाए। अल्लाह तबारक व ताला जब तक हमें ज़िंदा रखे, ईमान और इस्लाम पर ज़िंदा रखे, जब हमारा खातिमा हो तो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर खातिमा हो। आमीन। अक़ुलु क़ौली हाज़ा واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ورب الحليم।